कई फिल्मों और सीरियल में आपने देखा होगा कि शूटिंग के दौरान गलती से गोली चल गई हो और किसी की जान चली गई हो, पर अब ऐसा हादसा हकीकत में हो गया। खबर आ रही है कि न्यू मैक्सिको में एक फिल्म के सेट पर हॉलीवुड अभिनेता और निर्माता अलेक बाल्डविन से गलती से गोली चल गई, जिसमें एक सिनेमेटोग्राफर की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि फिल्म के डायरेक्टर घायल हो गए। रिपोर्ट के मुताबिक ये हादसा उस गन से हुआ जिसका इस्तेमाल फिल्म में एक प्रोप के तौर पर किया जा रहा था। अमेरिकी अधिकारियों ने शुक्रवार को यह जानकारी दी। पुलिस ने बताया कि यह घटना फिल्म रस्ट के सेट पर हुई। बाल्डविन इसके मुख्य किरदार निभा रहे थे और शूटिंग के दौरान बाल्डविन ने प्रोप गन से गोली चला दी, जिसके बाद महिला सिनेमेटोग्राफर की मौत हो गई। डायरेक्टर भी घायल है। खबर है कि पुलिस ने अभी तक केस दर्ज नहीं किया। उनका कहना है कि जांच की जा रही है, जिसके बाद कोई कार्रवाई की जाएगी। बहरहाल इस वीडियो को लेकर क्या कहना है प्लीज कमेंट में बताएं। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करें।